ब्रेकिंग न्यूज है मंदसौर से। लौटते मानसून के दिनों में मध्य प्रदेश भर में मौसम विभाग के अलर्ट के बाद कल से ही तेज बारिश का दौर जारी है। कई जगहों पर जलभराव की स्थिति बन गई है, तो बारिश के चलते नदी नाले उफान पर हैं और पुल के ऊपर से बह रहे पानी में अपनी जान जोखिम में डालकर लोग निकल रहे हैं। मंदसौर जिले के शामगढ़ और झायन गांव के बीच पड़ने वाली पुलिया पर पानी बहने के बावजूद भी अपनी जान जोखिम में डालकर बाइक सवार निकल रहे हैं। ऐसे में हादसों का अंदेशा बना हुआ है। कभी भी हादसे के शिकार यहां से गुजरने वाले लोग हो सकते हैं। मंदसौर से सत्यनारायण बैरागी की रिपोर्ट।